हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल मेडिसिन नॉलेज में। आज जानकारी लेंगे एकोलेट प्लस टेबलेट के बारे में। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूले, जिससे नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। चलिए बिना देरी किए वीडियो करते हैं स्टार्ट। इस वीडियो में जानेंगे एकोलेट प्लस टेबलेट के कंपोजिशन, यूज, डोज, प्राइस और साइड इफेक्ट के बारे में। दोस्तों, एकोलेट प्लस टेबलेट गुजरात लेबोरेटरी फार्मा कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है, जो एक स्ट्रिप में 10 टेबलेट आता है, जिसका प्राइस 49 रुपए है। यह मेडिसिन आसानी से किसी मेडिकल स्टोर पे मिल जाती है। दोस्तों, अब जानेंगे इसके कंपोजिशन के बारे में। दोस्तों, कंपोजिशन की बात करें तो इसमें सेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg, फेनिलेफिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg और पैरासीटामोल 500 mg के साथ मिले होते हैं। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इसके यूज के बारे में। दोस्तों, इस टेबलेट का यूज बुखार, सर्दी, सिर दर्द, एलर्जिक होने पर सर्दी होना, नाक से पानी गिरना, छींक आना और आंखों में जलन होने पर इस टेबलेट का यूज किया जाता है। दोस्तों, एकोलेट प्लस टेबलेट गुजरात लेबोरेटरी की सबसे अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों, अगर आपको एलर्जी रिलेटेड है, जैसे कि सर्दी, नाक से पानी गिरना, इन कंडीशन में आप एकोलेट प्लस बहुत ही अच्छा काम करता है। दोस्तों, अगर आपको सर्दी, खांसी, दर्द की शिकायत है तो यह टेबलेट आपको बहुत ही जल्द आराम पहुंचाती है। साथ ही आपको बुखार है, हाथ पैर में दर्द है या अन्य कोई दर्द की समस्या हो तो उन कंडीशन में आप एकोलेट प्लस टेबलेट का यूज कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा काम करता है। अगर आपको दांत में दर्द है, गला में दर्द है, कान में दर्द हो या आंखों में जलन की समस्या हो तो उन कंडीशन में भी आप एकोलेट प्लस का यूज कर सकते हैं। अगर आपको धूल मिट्टी या ठंडे पानी पीने से एलर्जिक होने पर, सर्दी की समस्या होने पर आप एकोलेट प्लस टेबलेट का यूज कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा काम करता है। दोस्तों, यह वीडियो जानकारी के लिए बनाया गया है, इसलिए इस मेडिसिन का यूज डॉक्टर की सलाह से करें। दोस्तों, अब जानेंगे इसके साइड इफेक्ट के बारे में। दोस्तों, अगर आपको एकोलेट प्लस टेबलेट से एलर्जिक होने पर कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि चक्कर आना, उल्टी, मतली, नींद आना या शरीर पर लाल चकत्ते होना। इस कंडीशन में आप एकोलेट टेबलेट का सेवन बंद कर दें और तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में।